بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين شفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ تعالیٰ کا شکر کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی حمد ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں توفیقات عطا فرمائی اپنی رحمتوں میں شامل کیا اور اس مہینے میں داخل کیا کہ جو رحمتوں برکتوں اور مغفرت کا مہینہ ہے وہ مہینہ کہ جو اللہ تعالیٰ کی نظر میں وہ شہر عند اللہ عظیم اور ہم اس مہینے میں اللہ تعالیٰ کے مہمان بنے ہوئے ہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس مہینے میں ہمیں ہر طرح سے موقع دیا ہے کہ ہم کسی کوئی لمحہ بھی ایسا نہ چھوڑیں کہ جس میں ہم اس کی رحمتوں کی طلب نہ کریں کوئی لمحہ ایسا نہ چھوڑیں کہ جس میں ہم اللہ تعالیٰ کی دین سے اپنی نظر کو ہٹا دیں تو یہ بھی بہت بڑی کوشش ہے کہ انسان اس مہینے میں پوری توجہ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے اور یہ توفیق ملتی نہیں ملنی جاتی ہے کیونکہ دینے والا تو سب کو دینے کے لیے تیار ہے لینے والے کتنی آمادگی رکھتے ہیں یہ بہت بڑا ہوتا ہے اور اس لینے والوں میں صرف اس لینے والے کا کمال نہیں ہے اس لینے والے کی تربیت کرنے والوں کا بھی کمال ہے تو اس نے ان کو اس طرح سے آمادہ کیا کہ وہ آج بجائے اس کے کہ گناہوں کی محفل میں حرام کی محفل میں برائیوں کی محفل میں غیبت کی محفل میں 10,000 قسم کی محفلیں کچھ نہیں تو لیو لیو ٹیلی ویژن کھلا ہوا ہے کسی بھی چیزیں ہو رہی ہیں اس کے بجائے یہاں دوسری جگہوں پہ ماشاء اللہ پوری دنیا میں الحمدللہ ہماری مکتب کی خوبی ہے اور اللہ تعالیٰ بھلا کرے ان بزرگوں کا بھی جس نے ہماری تربیت کی اور آج ہم چھوٹا موٹا کام کر سکتے ہیں کہ وہ ٹائم کہ جس میں انسان عام طور پر یعنی یوزلی اگر آپ دیکھیں سوسائٹی کے لوگوں کو فتح نگر کی تراویح کس طرح پڑھی جاتی ہے اور کتنی مجبوری میں اور کس حالت میں تراویح پڑھتے ہوتے اگر جب ویڈیو آتی ہے تو اس کا بھی اندازہ ہو جاتا ہے کہ کتنی زحمتوں کے ساتھ وہ پڑھتے ہیں اور خود وہ بھی کہتے ہیں رسول اللہ نے تو تراویح پڑھی نہیں تراویح بعد میں آئی ہمیں اس پہ اس وقت کوئی اعتراض نہیں کرنا لیکن اس کے علاوہ عام لوگوں کو دیکھیں تو روزے کے بعد بہار ہوتے ہیں نظار ہوتے ہیں نہیں ہوتے لیکن مومنین جو ہیں وہ دنیا میں سب جگہ جہاں پہ بھی ہم جاتے رہے اپنی زندگی میں افریقہ گئے کینیڈا یورپ آسٹریلیا ہم نے یہ دیکھا کہ کوشش یہ ہوتی ہے کہ اگر دن چھوٹے ہیں تو افطار کے بعد پھر دروس میں جایا جائے قرآن پانی میں جایا جائے اور الحمدللہ برکتوں کی محفلوں میں شامل ہو اور اگر دن بڑے ہیں تو پہلے پروگرام ہو جاتے ہیں اس کے بعد افطار ہوتا ہے یہ سعادت ہے یہ توفیق ہے اور اس میں ہم ہر اس کو یاد کریں کہ جس نے ہماری تربیت میں حصہ لیا ہے مجھے یاد ہے بہت یعنی 5-6 سال کی عمر ہوتی تھی والد صاحب اور دادا جو ہیں وہ ہمیں پہلے قرآن خانیوں میں لے جاتے تھے اس کے بعد پھر ہم گھر ادھر جایا کرتے تھے وہاں پر ان دعاؤں کے محفلوں میں جاتے تھے 10-12 جگہ قرآن خانے میں جاتے تھے اور پھر جب قرآن خانیوں کے آخری دن آتے تھے تو انعام بھر کے ہمیں ملتا تھا اور وہیں سے ایک کانسیپٹ ڈیولپ ہوا کہ ماہ رمضان کے آخر میں جب دنیا والے اتنے نام دے رہے ہیں تو وہ کتنا دیتا ہوگا وہ شوق وہ ذوق وہ ایک عجیب سسٹم ہے اللہ تعالیٰ نے بنایا اور ہمیں اس سسٹم میں ڈال دیا اہدنا الصراط المستقیم والے جو خط ہے جو لائن ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دے دی اور صراط الذین انعمت علیہم والی لائن پہ ہم اس نے چڑھا دیا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کی ان کی خط سے ہمیں بچا دیا تو یہاں پر جہاں ہم خود آج 15ویں رمضان کی رات ہے ظاہر ہے کہ سب کے چہرے کھلے ہوئے ہیں کہ ولادت امام حسن علیہ السلام کی جہاں اپنے اوپر جو نعمتیں اللہ تعالیٰ نازل کر رہا ہے اس کا شکر ادا کر رہے ہیں اس کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کے لیے دعا شارے کر رہے ہیں نہیں پتا کس نے کہاں کس کی کیا تربیت کی آج اس کا اثر کہاں پر جا کر
नज़र आता है, इतने काम अल्हम्दुलिल्लाह हो रहे हैं, सब कर रहे हैं, तो कभी भी सेल्फिशनेस ना है कि ये मैं कर रहा हूँ, ये जहन में नहीं आना चाहिए। हमेशा उन लोगों के लिए जिस तरह से दुआ कुरान मजीद में कर रहे हैं, वालदैया मुझ पर और मेरे वालदैन पर, तो ये ऐसा अमल बजा लूँ जिसको तू पसंद करो। तो अब आज की रात कभी फारिग बैठे, जहाँ तक मेरी बात पहुँची वहाँ तक फारिग बैठे, तो सोचें कि कोई एक काम आप ऐसा करें जो दूसरे ना कर रहे हो, कोई एक काम ऐसा सोचें कि जो दूसरे ना कर रहे हो। अच्छा, काम के सिलसिले में कभी भी ये बात नहीं आती है कि बड़ा काम हो, पैसे ज़्यादा खर्च होते हों, काम जो है वो नीयत के बिना पर होता है। इन अमलो नियत, अमल का दारोमदार नियत पर। बहुत बड़ा काम हो और सिर्फ दिखावे का है तो फायदा नहीं है, और बहुत छोटा काम है लेकिन सिर्फ अल्लाह ताला के लिए तो बहुत बड़ी बात है। और जब उस तरह के किसी काम को आप फाइनलाइज कर लें और आपके जहन में आ जाए, तो फिर उसमें अपने हर उस हस्ती को शामिल करें, चाहे आपको याद हो चाहे आपको याद ना हो, आपको मालूम और मालूम ना हो, कि जिसने आपकी तरबियत में हिस्सा लिया है। और उसके बाद अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें और उनके लिए दुआ खैर करें, जिंदा हैं तो उनकी तौफीकात के लिए दुआ करें, और अगर चले गए हैं तो उनका मफर और ज़्यादा हो जाता है। और जाहिर है कि उन्होंने क्योंकि हमारी तरबियत की है, तो अल्लाह ताला फरमाता है तुम मुकद्दम आसार, उनके तुम भेजते हो जो उसके आसार हैं, हम सब लिखते ही जाते हैं। तो जो नेक काम जब तक, यानी एक अच्छा काम किसी ने किया, 10 लोगों की तरबियत कर ली, अब उन्होंने किसी और की, उन्होंने अपने बच्चों की, ये क़यामत तक चेंज चलती जाएगी, वो सवाब वहाँ पर क्रेडिट होता जाएगा। इसलिए खुद भी नेक काम करते वक्त दूसरों को शामिल करने की कोशिश कीजिए। एक दूसरा ये कि जिन्होंने आपको शामिल किया उसके लिए हमेशा दुआ करते रहे, दुरूद पढ़ते रहे। बरकत की बात यह है कि आज हम सूरह अहज़ाब की उस मरहले में दाखिल हो रहे हैं कि जहाँ पर देखें कि सूरह अहज़ाब के आयात को हम एक और तरीके से ग्रुपबंदी करें, तो पहले मरहले पर अल्लाह सुबहानहु तआला नबी अकरम के सिलसिले में कुछ मतलब बयान फरमाता है और नबी अकरम की तारीफ हो, तमजीद होती है, लोगों को कहा जाता है कि नबी अकरम की इताअत करो, और नबी अकरम ने कुछ कह दिया, अभी आगे भी आएगा। उसके बाद नबी अकरम की जब अहमियत बता दिया, नबी औला, नबी जो औला हैं तुमसे, फिर मोमिन वरम्ला, फिर अजवाज रसूल का जिक्र आ गया। अजवाज रसूल के जिक्र में दोनों तरह की बातें आ गई, नेक करोगे और ये शरायत पूरी करोगे तो तुमको फला फला, और नहीं करोगे तो तुम्हारे लिए ये होगा। उसके बाद हम देखते हैं कि अल्लाह ताला डायरेक्ट जो है वो आए तहसीब को बयान फरमाता है और अहल बैत अलैहिस्सलाम की अजमत को बयान फरमाता है, यानी रसूल अकरम, अजवाज रसूल अकरम, और उसके बाद फिर अहल बैत अलैहिस्सलाम का जिक्र फरमाता है। अब जब अहल बैत अलैहिस्सलाम का जिक्र कम्प्लीट हो गया तो वहाँ पर हम देखते हैं कि अल्लाह सुबहानहु तआला इस बात को वाज़ेह तौर पर फरमाता है कि अब मोमिनीन का हक बनता है कि हम उनको छोड़ न दें और उनको भी बताएं कि उनकी अहमियत बहुत ज़्यादा है। और जाहिर है कि मोमिनीन के बारे में तो हर जगह आता रहा है, आज जिन आयात की तरफ हम तवज्जो करेंगे उसमें अल्लाह सुबहानहु तआला बाकायदा तौर पर इरशाद फरमाता है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्नल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात वल मोमिनीना वल मोमिनात والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما। अब यहाँ पर तर्जुमा क्या है? तर्जुमा जो बयान किया गया, बेशक मुस्लिमीन और मुस्लिमात, मोमिनीन और मोमिना, कानतीन और कानतात जो अपने आप को अल्लाह ताला की इताअत में रखते हैं, सादिकीन सच बोलने वाले, सच बोलने वालियाँ, सब्र करने वाले और सब्र करने वालियाँ, खुशु के साथ ज़िंदगी गुजारने वाले और खुशु के साथ ज़िंदगी गुजारने वालियाँ, मुतसद्दिकीन जो तस्दीक करने वाली या सत्ता देने वाले और सत्ता देने वालियाँ, व साइमीन रोज़ा रखने वाले और रोज़ा रखने वालियाँ, और जो अपनी शर्मगाहों को छुपाने वाले मर्द हैं, और जो ख़वातीन हैं, वज़ाकिरीन अल्लाह और जो अल्लाह का जिक्र करते हैं, और मर्द और जो अल्लाह का जिक्र करते हैं, ज़ाकिरा। इन सिफात को बयान करने के बाद अल्लाह सुब्हानहु तआला एक जनरलाइज स्टेटमेंट देता है, अअदल्लाहु लहुम, यहाँ पर नहीं कहता मर्द के लिए अलग औरत के लिए अलग, अअदल्लाहु लहुम मग़फ़िरतन व अजरन अज़ीमा, के अल्लाह ताला ने आमादा किया है इन लोगों के लिए मग़फ़िरत और अजर अज़ीम।
या हम केस का जिक्र कर रहे हैं। कल मैंने बताया था कि जब रसूल अकरम के पास जनाबे कस्बा में जो मैं तशरीफ लाती हैं, उससे पहले अजवाज रसूल अकरम के पास तशरीफ ले जाती हैं, अक्षर से तशरीफ लाई और आगे कहती हैं कि जो आयात अभी तक मुझे पता चली हैं उसमें मोमिनात के लिए कोई ऐसी खास चीज़ सामने नहीं आई और ये हमारे लिए थोड़ा बहुत दिल को सुधर करता है कि क्या हमारा कोई रोल इसमें नहीं है। उन्होंने कहा कि हमारे पास भी कोई ऐसी बात नहीं है, आप जाइए रसूल अकरम से पूछो। आप रसूल अकरम के पास तशरीफ लेकर आती हैं, सलाम करने के बाद फरमाती हैं या रसूलल्लाह क्या वजह है कि इतनी आयतें जो हैं वो मोमिनीन के लिए नाजिल हुई लेकिन मोमिनात का उसमें कोई बाकायदा तौर पर जिक्र नहीं है। तो रसूल अकरम ने फरमाया कि सब्र करो, तुम्हारी बात का अल्लाह ताला ही जवाब देगा और बताएगा कि मोमिनात के लिए क्या है। आप कहते ठीक है रसूलल्लाह, जैसे आप फरमाते हैं मैं सब्र करने के लिए तैयार हूँ। और कुछ ही देर बाद जो है अल्लाह सुभान व तआला अपने हबीब पर इस आयत के नाज़िल फरमाते हैं। वरना अल्लाह ताला उम्मी कह सकता था जो मुसलमान हो गए, जो मोमिन हो गए, जो सच्चे हो गए या जो सत्ता देने वाले हो गए, नमाज पढ़ने वाले, नहीं। खुसूसन इन आयात ने अल्लाह सुभान व तआला ने बाकायदा तौर पर इन नुकात को पेश किया है। शुरू से अगर आयत को देखें अल्लाह सुभान व तआला ने एक तो एक खास तरतीब भी नज़र में रखी है, ज़ाहिर है कि फसाद व बलागत है और उस फसाद व बलागत के साथ साथ अल्लाह सुभान व तआला ने इन आयात को बयान किया। थोड़ा सा आयात को समझ लेते हैं फिर एक तशरीह पूरी बयान करता हूँ। यहाँ पर अल्लाह सुभान व तआला ने जहाँ मर्दों और औरतों में फ़र्क किया है वहाँ पर मुस्लिमीन और मुसलमान, मोमिनीन और मोमिनात में भी फ़र्क किया है। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है कि मुसलमान और मोमिन में बाकायदा फर्क है। एक और जगह पर अरब आते हैं रसूल अकरम के पास और आके सलाम करते हैं और सलाम करने के बाद कहते हैं या रसूलल्लाह हम आप पर ईमान लाए हैं। अल्लाह के रसूल खामोश हो जाते हैं क्योंकि अल्लाह के रसूल को पता है कि ईमान नहीं लाए लेकिन कलमा पढ़ा है। अल्लाह ताला के रसूल ने फरमाया कि सब्र करो, देखते हैं अल्लाह ताला तुम्हारे बारे में क्या फरमाता है। उस ज़माने में ये होता था कि अगर कोई आता था और ऐसी कोई बात कहता था, जैसे वो आए थे नसारा नजरान और आके कहा या रसूलल्लाह हम रसूलल्लाह का नाम तो नहीं लिया लेकिन कहा कि हम आपसे मुबायला करना चाहते हैं। रसूल अकरम ने कहा ठीक है, हम यानी हम आपसे मुहाज्जा करना चाहते हैं। कहा ठीक है, खामोश हो जाते हैं कि यार क्यों नाम लेकर, क्या तुम्हारे पास कुछ करने बात करने को नहीं है? बात करने को लेकिन हुक्म इलाही के साथ बात करूँगा। ठीक है, और फिर अल्लाह सुभान व तआला ने फरमाया तुम इनको मिसाल दे दो। अल्लाह के नज़दीक हज़रत ईसा के मिसाल हज़रत आदम की है, तो मसले आदम अल्लाह ताला ने हज़रत ईसा को बग़ैर बाप के पैदा किया, हज़रत आदम को ना बाप ना माँ के पैदा कर दिया। तो फिर अगर ये बड़ा मौजूदा है तो वो उससे बढ़ के मौजूदा, तो वहाँ से बात यानी मिजाज रसूल अकरम ये था कि जब इस तरह की कोई बात आती थी तो रसूल अकरम फौरन नहीं बोल पड़ते थे। और हमें भी मासूमीन अलैहिस्सलाम से ये हुक्म मिला है कि जब तुमसे कोई सवाल करे तो तुम सुन्नत रसूल अकरम पर अमल करो और फौरन जवाब मत दो, तानी करो और उसके बाद फिर जवाब दो ताकि सुनने वाला भी सुनने के लिए आमादा हो जाए और जब आप जवाब दें तो आपको भी मालूम हो कि आप किसी चीज़ का क्या जवाब दे रहे हैं। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि जब अरब आए रसूल अकरम के पास और आगे कहा कि हम आप पर ईमान ले आए, खामोश हो गए, चुप हो गए, क्या तुम्हारे पास कुछ नहीं है तुम बता सको? कहा है मेरे पास लेकिन जब तक रसूल अकरम फरमाए अल्लाह ताला मुझे नहीं बताएगा तब तक मैं कुछ भी नहीं कह सकता। तो इस मौके पर अल्लाह सुभान व तआला फरमाए قالت العرب آمنا अरब अभी तुम्हारे पास अरब आए और आगे कहते हैं हम ईमान लाए, आप उनसे कह दें कि लम तुमिनु अभी तुम ईमान नहीं लाए बल्कि लम यदखुल ईमान फी कुलूबिकुम अभी तो ईमान तुम्हारे दिलों में भी दाखिल कुल असलमना तुम कहो हम इस्लाम गए।
क्या फर्क है ईमान और इस्लाम में, और हम अपने आप को किस लेवल पर देखें, इस्लाम के लेवल पर देखें या ईमान के लेवल पर। इस्लाम वो हैसियत है किसी इंसान की कि जिस हैसियत के बाद जिसके लिए वो कलमा पढ़ के अपने आप को मुसलमान करार देता है, ये वो हैसियत है या वो लेवल है कि जब वो कलमा पढ़ता है तो वो मुसलमान हो जाता है। हम उसके दिल को नहीं देखते कि आया वो दिल से अल्लाह ताला को मानता है या नहीं मानता। इसलिए मुसलमानों की दो किस्में बन गई। कौन सी किस्में बनी? एक वो कि जो कलमा पढ़ चुके हैं लेकिन अभी दिल से चीज़ों को कबूल नहीं करते, जिनके वाकयात और तज़क्कुरात हम पिछले 8-10 दिन से देख रहे हैं कि कुछ तो कमज़ोर दिल ही मुसलमान हैं फिर जिनके हालात आपने देख लिए, और कुछ वो लोग हैं कि जो मुनाफिक हैं। अब मुनाफिकों को मुसलमान कहना मुश्किल है, लेकिन क्योंकि हम शक्ल से देखकर किसी को नहीं कह सकते कि आया ये मुसलमान है या नहीं, तो इस्लाम ने हमें कहा है कि जब कोई कलमा पढ़े तो उसके बाद मत कहो लस्त मुस्लिमा। आए तो कुरान, जब कोई कुछ तुम्हारे पास आता और आगे कलमा पढ़ता है तो मत कहो लस्त मुस्लिमा, तो मुसलमान नहीं। उसका कलमा पढ़ना हमारे लिए काबिले कबूल है। तो उस पर अल्लाह सुब्हानहु ताला ने अहकाम जारी किए कि अगर कोई कलमा पढ़ लेता है तो उसके लिए 3 अहकाम जारी होते हैं। एक हुक्म यह है कि वो पाक हो जाता है जब तक वो मुसलमान नहीं हुआ था। अगर अहले किताब था तो जाहिर वो पाक के हुक्म है, लेकिन अगर गैर मुसलमान था, काफिर था, उसने इस्लाम कबूल किया तो अब वो पाक समझा जाएगा, नंबर एक। नंबर दो, उसके साथ मुसलमान औरत शादी कर सकते। 2-3 दिन पहले टीवी भी सवाल था और उसके बाद हमने उसमें बहस की और जाहिर है कि अहले सुन्नत की उलमा की अपनी एक राय है, लेकिन जो चीज़ हमने बिल्कुल वाज़े तौर पर बयान कर दी वो ये थी कि मुसलमान मर्द या मुसलमान औरत गैर मुसलमान के साथ शादी नहीं कर सकता, लेकिन अगर वो कलमा पढ़ ले तो फिर निकाह जायज हो जाएगा। दो चीजें। तीसरी चीज क्या है? तीसरी चीज ये कि उसे मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफनाया जा सकता है। इन 3 अहकाम के अलावा इस्लाम आपको किसी और चीज पर मजबूर नहीं करता। इस्लाम ने भी बास चीजों की मसलियत ऐसी रखी हुई है कि बास मरतबा जब सोचते हैं तो ताज्जुब होता है। एक दुरूद पढ़ते हैं मोहम्मद इतने सवाल किए मौलाना, आजकल जो सफर है वो बहुत आरामदेह हो गया और इस आरामदेह सफर में नमाज का कसर या रोजे का जो है न रखना माना नहीं रखता। मैंने कहा ये तो हुक्म इलाही है, मैं इसमें कुछ नहीं कह सकता। कहने का अच्छा, फिर मुसाफिर के नमाज के 2 रकत करने का फायदा क्या? 2 देखे ना, 4 रकत से 2 रकत हो जाती है तो क्या, यानी कितना फर्क पड़ जाता है? पड़ता ही नहीं पड़ता। किसने फोन किया वाला ना, हम फलाना जगह पर हैं और हमें पता नहीं नमाज कसर है। मैंने कहा नमाज तो आपकी कसर है लेकिन 4 रकत एहतियात में पढ़ ली। बात तो वही होगी। मैंने कहा अच्छा पढ़े नमाज 4 रकत है, 2 रकत एक्स्ट्रा पढ़ लें, तो बिल्कुल बात वही होगी। मैंने कहा देखिए जहाँ शक है ना, आप उस हुक्म को जारी करें जो आपके लिए, चाहे 2 रकत पढ़ के 4 पढ़ लें, 4 रकत पढ़ के 2 रकत पढ़ लें। लेकिन आपको पता है अगर आप थोड़ी सी तवज्जो करें, एक गांव, एक छोटा सा शहर है जिसमें लोग एक दूसरे को पहचानते हैं, एक नए साहब आए और मस्जिद में दाखिल हो गए। अब जब वो मस्जिद में दाखिल हुआ तो उसकी नमाज बताएगी कि ये यहाँ का रहने वाला है या नहीं है। अब अगर यहाँ का रहने वाला है तो मुझे आज तक क्यों नहीं पता था कि यहाँ का रहने वाला है, मैं पहली बार देख रहा हूँ। और अगर मुसाफिर है तो अब एक तो ये कि मुसाफिर है तो जरा होशियार हो जाना, नया आदमी मस्जिद में आए पता नहीं इसके क्या अजाय में क्या है। दूसरी तरफ से मुसाफिर है तो जाओ पूछो, उसको कोई जरूरत तो नहीं है। वो 2 रकत नमाज कम करवा के उसकी एक आइडेंटिटी बनवाई। हो सकता है एक मुसाफिर ऐसा हो कि जो मुश्किलात में फंसा हुआ है, मस्जिद में आया है, आप हाथ मिलाएं सलाम करें। हैं ऐसे लोग शहरों में और गांव में, मैं जब सफर पे जाता रहा मैं देखता रहा कि वो उनकी उनकी रस्म ही है
कि अगर कोई मुसाफिर है तो उसका हाथ मिलाएंगे, उसको मिलेंगे और उसे खाने पे ले जाएंगे, आराम से उससे गुफ्तगू करके अंदाजा कर लेंगे कि इसको कोई मुश्किल तो नहीं है। तो दो रकअत नमाज करके अल्लाह ताला ने कम से कम एक पहचान कर पा दी कि एक तरह से एहतियात कर लो, ये देखो नया नया आदमी है, ऐसा ना हो कि तुम, दूसरी तरह से अल्लाह ताला ने कह दिया कि देखो मुसाफिर है और ज़कात के मसारिफ में से जो है वो एक ये है कि अगर कोई इब्ने सबील है, चाहे अपने घर में वो करोड़पति हो लेकिन अब वो कहीं फंस गया है, तो आप उसकी मदद कर सकते हैं ज़कात से और उसको उस मुश्किल से निकाल सकते हैं। तो नमाज से मुसाफिर की भी वही बात है। और यहाँ पर ये भी ये कहूँ कि मुस्लिम और मुस्लिमा जो है उसके लिए भी अल्लाह ताला ने ये कहा कि अगर कोई अपने आप को इस्लाम से अटैच करना चाहता है तो होने दो, थोड़ा टाइम दो उसको, उसके बाद कुछ अरसा गुजरने के बाद तुम्हें खुद अंदाजा हो जाएगा कि ये सिर्फ जाहिरी तौर पर इस्लाम लाया या ईमान भी ले आया। क्यों? इसलिए कि ईमान की निशानी ये है कि अब वो इबादत को सही तरह से पूरी तरह से अंजाम देता है, अब इबादत में कोई कोताही या कसरी या कमी नहीं करता है। मुसलमान है, कभी पढ़ी कभी नहीं पढ़ी, कभी कुछ किया कभी कुछ नहीं किया। इसलिए अगर हम अपने आप को जज करना चाहते हैं तो कतअन इस बात को वाज़ह तौर पर समझ लें कि जब हमने अपने एंगल से एक बात करना चाह रहा हूं कि जब तक आपने विलायत अमीरुल मोमिनीन को कबूल नहीं किया है तब तक आप इस्लाम के दायरे में दाखिल हैं, ईमान के दायरे में दाखिल नहीं है। और जिस वक्त आपने ईमान के उसमें विलायत अमीर सलाम को दाखिल कर लिया, इसका मतलब है कि अब आप ईमान के अंदर पूरी तरह से दाखिल हो गए। इसलिए मैं आम तौर पर लोगों से कहता हूं कि देखें ईमान की मंजिल की पर आने के बाद अपने आप को संभालें। मुसलमान होने की मंजिल पर है ठीक है, इस्लाम लाए आपका भी वो रुतबा नहीं है, लेकिन जब ईमान की मंजिल पर आप दाखिल हो गए तो वहां पर आपकी और मेरी जिम्मेदारियां बहुत फर्क कर जाती। क्यों फर्क कर जाती है? इसलिए फर्क कर जाती है कि अब हम अटैच हो गए उस सिस्टम से कि जो सिस्टम कायनात में हिदायत का सिस्टम है। मैंने जो बात की उससे मैं मुंतसिर कर रहा हूँ और हसन अलैहिस्सलाम की जिंदगी की तरफ भी तवज्जो दिलाऊंगा कि हम अटैच हो गए किस सिस्टम से, उस सिस्टम से जो कायनात में हिदायत का सिस्टम है। और इसमें कोई हम मुबालगा नहीं कर रहे हैं। अब देखें जो तकफीरी वाले हैं और वो वाले सलफी उनको छोड़ दें, उसके अलावा जिस अहले सुन्नत से पूछा, अभी कल एक गुफ्तगू हो रही थी वहां पर हमारे इंटरव्यू में, तो वो कह रहा था कि हमारा कौन सा इमाम है जिसने आपके इमाम को इमाम नहीं माना। हमारे चार इमाम है, वो जाहिर इंटरवल हमारे लिए ज्यादा बरकत का बाइस बन गया है बनिस्बत असल शौक है। और जाहिर लोग यही कह रहे हैं कि इंटरवल में बड़े मजे की बातें होती है, कुछ लोगों ने कहीं से रिकॉर्ड भी करवा लिए। मैंने कहा कि देखिए ये आपकी बात बहुत सही है, आप अपनी तरह से प्रूफ दें। कह लेंगे हाँ लौले सनतान लहलकन नौमान। इमाम आजम फरमाते हैं अगर दो साल नहीं होते इमाम शाफी, दो साल ना होते तो नौमान हलाक हो जाता। तो पूछने वालों ने कहा वो दो साल तुमने कहाँ गुजारे? कहा दो साल जाफर सादिक की खिदमत में गुजारे मैंने। वो जो मुफ्ती मुजफ्फर हुसैन शाह मेरे बारे में बैठे थे, उन्होंने कहा कि वो दो साल उनके और अब उनके तमाम असातीद के साथ जिंदगी गुजारना, वो दो साल तमाम चीजों पे उनके भारी हैं, जिसकी वजह से उन्होंने कहा कि अगर लौला सनतान लहलगन नौमान। देखें आपके इमाम, हमारे इमाम, कायनात के इमाम अमीर मोमिनीन सलाम के बारे में सेवेंटी जगहों पर ये बात आई है, कहा गया लौला अली लहलक उमर। देख रहे अगर अली ना होते तो उमर हलाक हो जाता। अब यहां पर आकर हम देखते हैं कि अमीर मोमिनीन सलाम के बारे में जनाब उमर ये फरमाते हैं, इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बारे में भी वाकयात हैं, हम डायरेक्ट नीचे उतरते हैं क्योंकि चार आइमा को इन्होंने कबूल किया। तो वहां गुफ्तगू में बात आई तो उन्होंने अहनाफ से पूछा कि इमाम अबू हनीफा क्या इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम को इमाम नहीं समझते थे कि जो उन्होंने उनके अलावा सबको कोट किया है? उनका समझते थे। कहा फिर उनको कोट क्यों नहीं किया? उन्होंने कहा उनकी किताब में नहीं लिखा।
मेरे पास जो कुछ भी वो जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से, तो जब उन्होंने कह दिया जो कुछ है तो फिर बार बार वो क्यों कोट करेंगे, यानी मेरी बात जो है वो सारी। और ये तारीख में है, अजीब बात है, शायद थोड़ा आप लोगों के जहन पर संगीन गुजरे, लेकिन आज विलादत की रात की बरकत से एक बात बताता चलूं। इमाम अबू हनीफा को जो इमाम बनाया गया बहुत अरसे बाद बनाया गया, उनके अपने जमाने में वो हैसियत नहीं थी जो आज मसलन उनको माना जाता है जिस तरह से। और उनको जमाने के हाकिम ने दो जुर्म के उसमें जेल में डाला था। एक ये था कि उसे कहा गया कि तुम यहाँ पर काजुल कुजात बनो, हाकिम बनो, उसने इनकार कर दिया। और जाहिरन ये कहा कि मेरे इमाम ने फरमाया है कि जालिम का अगर मैं हाकिम बन जाऊं तो मैं जालिमों में सो जाऊंगा, ठीक है। तो उसने जेल में सख्तियां भी बर्दाश्त की, कैद भी बर्दाश्त की, सिर्फ इसलिए कि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से उसको मोहब्बत थी और इमाम अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में उसने उस पोस्ट को नहीं लिया। अब ठीक है, हमारे उनके फिक्री इख्तलाफात हैं अपनी जगह पर हैं और हमारा अपना दीन मजहब मतलब हम न छोड़ने की बात कर रहे हैं ना कुछ, तो इन इमाम मालिक हाथ खोल के क्यों नमाज, इसलिए लोग कहते हैं कि इमाम मालिक क्योंकि मक्की थे और मक्का में आए मैं मासूमीन को देखते थे कि किस तरह से नमाज पढ़ी जाती थी, इसलिए हाथ खोल के नमाज पढ़ते थे। वरना चार तरीके से हाथ रखे जाते हैं ना, वो तीन तरीके से हाथ रखे जाते हैं और इमाम मालिक की जो इमारात के मुसलमान हैं वो हाथ खोल के नमाज पढ़ते हैं। और इसी वजह से वो सऊदी अरब से बहुत ज्यादा नजदीक नहीं उससे, ठीक है, सियासी लिहाज से नजदीक हो गए, वरना उस तरह अकीदती लिहाज से दुबई और अबू धाबी नजदीक नहीं, शारजा नजदीक है, उसकी वजह दूसरी बात। तो इनके इमामों ने बाकायदा तौर पर आइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम के हुजूर में बाद इमामों ने शिरकत की, बाद उन्होंने शागिर्दों की शागिर्दी इख्तियार करके कहा कि देखो मैंने ये दर्स हासिल किया। तो हम इस बात को बहुत वाज़ेह तौर पर जानते हैं कि हमने अपने आप को जिस निज़ाम पर रखा है, लाने वाला कोई और था, हम ही आए, जो लाए अल्लाह उसका भला करे, लेकिन अब हम जिस निज़ाम पर बाकी हैं उस निज़ाम में हमारा मकाम बिल्कुल कुछ और हो जाए। और वो मकाम क्या है? वो मकाम है कि जो आइम्मा मासूमीन ने अपने अज़हाब को दिया, जो आइम्मा मासूमीन ने अपने चाहने वालों को दिया था। और क्या मकाम दिया था, क्यों कहते थे कि देखो कौन लना, देखें इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने बाकायदा तौर पर हमारे लिए इज्जत का बाइस बनना, हमारे लिए जिल्लत का बाइस नहीं बनना। और जो वाकयात इमाम हसन अलैहिस्सलाम के साथ पेश आए हैं और जो सूरत हाल इमाम हसन अलैहिस्सलाम की के साथ पेश आई है, उसमें एक बहुत बड़ा किरदार उन लोगों का था कि जो ईमान नहीं लाए थे फकत इस्लाम लाए थे। क्यों ऐसा था, क्या वजह है, आपको पता है खुलाफा राशिदा कितने, पांच। अहले सुन्नत के नजदीक खुलाफा राशिदा पांच हैं, चार नहीं हैं। पांचवे कौन है, इमाम हसन अलैहिस्सलाम। ये अलग बात है वो कहते हैं कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने जो है वो हुकूमत जो हाकिम शाम के हवाले कर दी, अगर हाकिम शाम इतना ही मोहतरम था तो उसको खिलाफत राशिदा में क्यों शामिल नहीं करते। यहां ये नुकता भी समझाता जाऊं, चल अच्छा है कि खिलाफत राशिदा उनके लिए ऐसे है जैसे हमारे इमाम। अगर चार खलीफाओं में से किसी एक ने कोई अमल अंजाम दिया है या अंजाम देने का हुक्म दिया है तो कहते हैं अब ये दीन का हिस्सा बन गया। हम क्या कहते हैं कि आइम्मा मासूमीन में से किसी ने कोई हुक्म दिया है तो वो दीन का हिस्सा बन जाएगा। उन क्या कोई चार हैं, हम कहते हैं कि उन चार या जो हकीकत में पांच हैं उन पांच के बाद फिर तुम क्या करते हो, सवाल हमारा बात और खुल के बात होती है, माहौल बहुत अच्छा होता है खुल के बात होती है। अच्छा बस उसके बाद फिर सिलसिला ऐसा चला कि हम आगे कुछ कह नहीं सकते, ठीक है हम पांच छठे को भी एक तरह से मोहतरम कबूल कर लेते हैं, लेकिन फिर यजीद पे आके सब मुत्तफिक हो जाते हैं कि ये किसी तरह से भी इसको खलीफतुल मुस्लिमीन कहना सही नहीं है। और कल जब उस शख्स ने जाकिर नाइक का नाम लिया तो मैंने इस्तग़फ़ार पढ़ा, दूसरों ने भी कहा ये किसका नाम लेकर तुम आ गए मुकाबले के लिए जिसने यजीद को रहमतुल्लाह अलैह के पुकार है लानत अल्लाह अलैह। तो बेशुमार तो हम अपने अकीदे को समझ के रखें, समझें, अपने बच्चों तक मुंतकिल करें कि इमामत
नबुवत का कंटिन्यूएशन है। फर्क क्या है? फर्क यह है कि नबुवत में अल्लाह सुबहान व तआला ने बाकायदा दीन नबी अकरम के जरिए भेजा और आयमे मासूम अलैहि सलाम ने उस दीन की हिफाजत भी की, उसको इन्हराब से भी बचाया और उसके बाद उसकी तबलीग भी की। और अगर इमामत का यह सिलसिला ना होता फिर बात वहीं चली जाती है। फिर मुझे अच्छा नहीं लगता कि मैं इस वक्त एक दुरूद पढ़ने। हम शियों के अंदर एक ग्रुप क्रिएट किया जा रहा है और उस ग्रुप का काम यह है कि वो कहता है कि इमामत का सिलसिला, मेरे पास बुक भी पढ़ी हुई है और अगर किसी को पूरे जो मोबाइल से हुए हैं अब्दुल अजमत सिस्तानी के साथ दूसरों के साथ उसकी मेरे पास प्रेजेंटेशन भी पड़ी हुई है, उन लोगों का कहना यह है कि रसूल अकरम ने कहीं भी एक्सप्लिसिटली इमामत का ऐलान ही नहीं किया। इम्प्लिसिटली यानी इशारा किनाया कि मेरे पास, लेकिन क्योंकि सतीफा में जाके खिलाफत का ऐलान हुआ तो फिर यहां पर इमामत के सिलसिले को पॉलिटिकली आगे बढ़ाया गया। यानी इमामत अकीदे का हिस्सा नहीं है, पॉलिटिकली आगे बढ़ाया गया और आहिस्ता आहिस्ता इमामत के सिस्टम को सेट किया गया। अगर नाउज़ुबिल्लाह आहिस्ता आहिस्ता इमामत के सिस्टम को सेट किया गया होता तो दावत ज़ुलशीरा में क्या हुआ था? दावत ज़ुलशीरा में रसूल ने फरमाया था ना, कौन है जो मेरी हिमायत करे, जो मेरी हिमायत करेगा मेरा वजीर भी होगा मेरा नायब भी होगा, और उसके बाद पूरी सिफत बयान फरमाई। तो वो कौन था जिसने रसूल अकरम की हिमायत की? उसके बाद अलग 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 मरलों पर गुजरते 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 जो मेन चीज आई वो गदीर हुम में, तो वो किताब में लिखते हैं और अमेरिका की लाइब्रेरी में उस किताब को भेज दिया गया और डाल दिया गया। गदीर हुम में भी रसूल अकरम ने सिर्फ एक इम्प्लिसिट एक इशारा किया है कि भाई जिसका मैं वली हूं उसका ये भी वली। अगर हम गदीर खून के वली के माना ये ले लें कि जो मेरे मेरी इज्जत करता है, जो मेरा एहतराम करता है, जो मुझे दोस्त रखता है वो इसे भी दोस्त रखे, इसलिए कि अली ने मेरी बड़ी खिदमतें की हैं, तो हमारा पूरा निजाम शियाइज्म खराब हो जाएगा। और हम कौन हैं कि हम आके कहें कि रसूल अकरम ने जो फरमाया है वो इम्प्लिसिट है एक्सप्लिसिट नहीं है? क्या हमारे मकतब में जरूरी नहीं है कि हम इमामों से पूछें कि क्या फरमाया अल्लाह ताला ने, क्या फरमाया रसूल अकरम ने, उसकी तशरीह फरमाई? लेकिन लोग आते हैं और आने यही हालात इमाम हसन अलैहिस्सलाम के लिए पैदा किए। इमाम हसन अलैहिस्सलाम के लिए मोमिनीन के दरमियान में शकूक पैदा किए गए और ऐसे शकूक पैदा किए गए जिसके बाद इमाम हसन अलैहिस्सलाम का लोग साथ देने के लिए तैयार नहीं हुए। क्या वजह है कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम का साथ नहीं दिया गया? नंबर एक, कूफा वो जगह थी यहां पर हर जगह से लोग आए हुए थे और एक जिसको कहते ना कैंट सिटी, फौज का शहर, फौजियों का शहर, हर तरह से लोग आए हुए थे, नए मुसलमान भी थे, पुराने मुसलमान भी थे, मुनाफिक भी थे, हर तरह के लोग, फिर बाद में खवारिज भी बन गए। अब उस उन हालात में आप सोचिए इमाम अलैहिस्सलाम को क्या जरूरत पड़ी थी कि मदीना से कूफा में अपना मरकज तब्दील करें, इसलिए कि मुसलमानों के हालात तीसरी खिलाफत के बाद इतने खराब हो गए थे कि अब सारी जगहों पर कंट्रोल करने के लिए कूफा का सेंटर बना। लेकिन जब कूफा सेंटर बना तो वहां पर हर तरह से इराक से भी आए हैं, तथा सिंध से भी लोग आए हैं, शाम और दूर दूर से स्पेन के लोग भी आए और वहां आए, अभी तरबियत का मौका ही नहीं मिला। कितना अर्सा मेरे मौला के हाथ में हुकूमत रही, इंशाल्लाह शबे कदर में अल्लाह ने ताला जिंदगी दो, उस पर मजीद रोशनी डालूंगा। चार साल और चंद महीने, उन चार साल और चंद महीनों में कितनी तब्दीली कर सकते थे, कितना दीन से खा सकते थे। पहले जंगे जमल हुई, उसके बाद फिर जंगे सिफीन हुई, फिर जंगे नहमान हुई, वाकया आपने सुने हुए, तहरीर मैं बाद में कर लूंगा। इमाम हसन अलैह जब मेरे मौला की शहादत वाकई हुई है, कूफा में चंद गुरोह पाए जाते थे, उनमें से एक गुरोह जो है वो अहले बैत के चाहने वालों का था, जो हमेशा अहले बैत का साथ देता था और यहां पर भी साथ दिया। बाकी जो गुरोह थे उनमें से कुछ को समझ आई, कुछ को समझ नहीं आई। नतीजा ये हुआ कि जब इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं अपने बाबा का मिशन कंटिन्यू करूंगा,
लोगों ने कहा ठीक है हम आपका साथ देंगे। होता क्या है, अमीर साहब की शहादत हुई थी, नया नया जोश था, लोगों ने कहा हाँ हाँ हम साथ देंगे। अच्छा, इमाम अलैहि सलाम के लिए ज़रूरी है कि जब वजीफा मुअय्यन हो जाए तो फिर वो रुक नहीं सकते। करबला का वाकई इस बात की दलील, अमीर सलाम की तमाम मूवमेंट्स इस बात की दलील। वजीफा मुअय्यन हो गया, एक आदमी साथ है तो भी जाएंगे, 100 आदमी साथ है तो भी जाएंगे। ये अंबिया का भी सिलसिला है, ये आइमा का भी सिलसिला है। इमाम हसन अलैहि सलाम ने जब तशख़ीस दे दी कि जो बाप मेरे बाबा ने जिस काम को ज़रूरी समझा और हुकूमत को छोड़ के हुकूमत के निज़ामों को हल्का हाथ रखा लेकिन उन कामों को अंजाम दिया, मुझे वो काम आगे बढ़ाने। और इसीलिए जो जंग सिफीन थी उसके मसाइल को हल करने के लिए इमाम हसन अलैहि सलाम ने लोगों को तैयार किया कि चलो। शुरू शुरू में तो हाँ और तैयार की काम जाओ, नखला की तरफ जाओ, तैयारी करो, मैं दूसरे शहर जाता हूँ वहाँ से लोगों को तैयार करके लाता हूँ। अब देखिए इमाम अली सलाम की नज़र कितनी दूर थी, पहला कमांडर इन चीफ, सेकंड कमांडर, थर्ड कमांड, फोर्थ कमांड। फिर पूछा वाला क्या जरूरत है, चार चार आज तक तो ऐसा हुआ नहीं। क्या देख लो जमाना बताएगा कि क्या जरूरत। क्या इमाम अली सलाम ने उनको भेजा नखला की तरफ, जाओ तैयारी करो हम आते हैं। पीछे से दूसरे शहर में गए, वहाँ पर पहले वाले को थैलियाँ मिली वो गायब, दूसरे वाले को अशरफी की थैलियाँ मिली वो गायब, तीसरे वाला गायब, चौथा वाला गायब। फौज कहाँ रही? वहाँ पर इमाम हसन सलाम ने खुतबा दिया, खुतबा देके नमाज शुरू की, किसी ने आके इमाम अलैहि सलाम के पैर पे नेज़ा मारा, इमाम सलाम जख्मी हो गए। कितने दिन तक वहाँ जख्मी हुए, वहाँ पैगाम पहुँचा कि इमाम पर हमला हुआ है। लोगों ने कहा लो हमारे इमाम भी जख्मी हो गए, हम भी यहाँ पर बेसर पाए, वापस कूफे चले गए। नतीजे क्या हुआ, इमाम हसन अलैहि सलाम मजबूर हुए एक सीज़ फायर पर। वो सुलनामे का जुमला है कि सुलनामा लिखा, कौन सा सुलनामा है, जस्ट इट वाज अ सीज़ फायर। और उस सीज़ फायर के बुनियाद पर उम्मत अमीर सलाम ने क्यों सकीफा के बाद तलवार नहीं निकाली। इमाम हसन ने एतराज़ करते हैं, लिखने वाले अमीर सलाम नहीं निकाल सकते थे तलवार, पूछा था ना जनाब जरा अली ये खैबर व खंदक के मार्के तुमने सर कर लिया, ये वाला मार्का क्यों सर नहीं हो रहा। क्या जनाब जरा साहब को नहीं पता था? बिल्कुल पता था, लेकिन तारीख में नहीं माने गए, क्योंकि आज भी एतराज करते हैं। अली ने तो हुकूमत के लिए कोई शोर नहीं किया, शिया शोर करते फिर। अमीर सलाम ने हुकूमत के लिए शोर नहीं किया, हुकूमत के लिए अपनी स्ट्रेटजी बनाई और जनाब जहरा सलाम को जवाब दिया, जहरा तुम्हारे बाबा ने मुझे तलकीन की कि तुम सब्र से काम लोगे, और मैंने बाबा से कहा, मैंने अपने रसूल अकरम से जवाब में कहा था कि रसूल्ला मैं सब्र से ज़्यादा शुक्र करूँगा, क्यों, इसलिए कि अल्लाह ताला मुझे इतनी तौफीक दी कि मैं उसकी इबादत करता रहूँ, मैं उसका बंदा बना रहा हूँ, बंदगी रब्बुल इज्जत मेरे लिए बहुत ज़्यादा अहम है। क्या अमीरुल सलाम शमशीर नहीं निकाल सकते थे? कोई है जो यहाँ पर खड़ा होके कहे? लेकिन क्या था, मदीना के बाहर अतराफ में वो जाफर कज़ाब अपनी जगह पर है, दूसरे नबूवत के दावा करने वाले, नबूवत के दावे करने वाले खड़े और अपने मौजूदे ढूंढ के तैयार कर रहे हैं। उसमें अमीर सलाम को पता चल गया, उन्होंने कहा कि देखो अपने जो अतराफ वाले थे, नज़दीक वाले थे, मौला आप खड़े हो जाइए, कहा एक शमशीर निकालिए हम सब आपका साथ हैं। आपको पता क्या होता, ज़ाहिरी हुकूमत तो मिल जाती, कोई अमीर सलाम के मुकाबले में खड़ा, लेकिन मुसलमान वहां से दो गिरोह में डिवाइड होते। क्या कहा जाता, अली ने उम्मत मुस्लिमा को, देख रहे डिवीजन ऑफ उम्मत मुस्लिमा इतना बड़ा मसला है कि मेरे मौला ने अपनी जाहिरी हुकूमत के हक को नीचे रखा और उम्मत मुस्लिमा को एक पेज पर रखने के लिए अपने आप को कुर्बान कर दिया। और यही जवाब दिया, अगर आज मैं शमशीर निकाल लूँ तो उम्मत मुस्लिमा टुकड़ों टुकड़ों में डिवाइड हो जाएगी और तुम्हारे बाबा की सारी मेहनत ज़ाय हो जाएगी। और वाकई अगर आज हम तारीख में बैठ कर फैसला करें, देखें उम्मत मुस्लिमा के दो टुकड़े कहाँ से शुरू हुए, दो चार मिनट में तरह ले लूँ, लेकिन एक पॉइंट आया तो समझा। उम्मत मुस्लिमा के दो टुकड़े कहाँ से हुए, उम्मत मुस्लिमा के दो टुकड़े, ये जो हमारे लोग पूछते हैं शियाइज़्म कहाँ से शुरू हुई, शियाइज़्म शुरू नहीं हुई ना, वो तो रसूल अकरम जो लाए थे वो क्या था, वो क्या था, वो दीन था जो अमीर मोमिन सलाम ने हमें दिया या वो दीन था जो खलीफा ने हमें दिया, जवाब दे दे, वाज़ेह है शियाइज़्म बनी नहीं है, शियाइज़्म वाज़ प्रेजेंट, अहले सुन्नत के दीन को
जो वहां पर लाया गया और इंप्लीमेंट किया गया। कैसे? रसूल अकरम ने कहीं कहा है कि खुलफाए राशिदीन की तुम बात मानो? कोई एक हदीस मुझे बता दें। मैं अहले सुन्नत अगर मेरी कभी कहीं बात सुने तो उनसे माजरत के साथ, लेकिन एक इल्मी गुफ्तगू है, खुदा ना खास्ता कोई टॉन्ट नहीं कर रहा, लेकिन मुझे एक हदीस बता दें कि अलैकुम बिसुन्नति वसुन्नते खुलफाए राशिदीन, एक हदीस नहीं है मैं खुलफाए राशिदीन को मानता हूं। एक हदीस नहीं है। जो चीज अगर हदीस मिली भी है जिसकी ऑथेंटिसिटी पर मैं बहस करने के लिए तैयार हूं, मेरे पास इतने ऑथेंटिक उलमा है जो बैठ के यहां पर सबके सामने मुनाजरा कर सकते हैं, वो अनऑथेंटिक हदीस ही है जिसको हम पकड़ सकते हैं। असहाबी कन्नजूम बे अय्ये मुक्तदैतुम इहतदैतुम, मेरे असहाब जो है वो सितारों की तरह है, जिनकी चाहो तुम पैरवी कर लो तुम हिदायत पा जाओगे। मुझे नहीं मालूम वो सहाबी अमीर मोमिनीन है या वो सहाबी अमीर शाम है। पॉइंट आप समझ रहे हैं ना, कौन सी किसकी हम पैरवी करें? जिसकी भी करें हम कामयाब हो जाएंगे। ये मत पूछिए शियाइज्म कब से शुरू हुआ, सवाल गलत है। इसलिए शियाइज्म हजरत आदम अलैहिस्सलाम जो लेकर आए वो शियाइज्म था, हमने उसका नाम शियाइज्म रख लिया, वरना असल इस्लाम तो वो है। हमें अपना को शिया कैसे कहना चाहिए, हमें हक नहीं पहुंचता हम अपने आप को शिया कहें। असल मुसलमान कौन है आइए डायग्नोस कर लीजिए। हम है वो मुसलमान कि जिन्होंने अल्लाह के रसूल की तमाम बातों को कबूल किया। ठीक है, अमल में हम कमजोर हैं, हमारे से गुनाह हो जाते हैं, लेकिन अकीदती लीनेज में अगर आकर देखें तो जो लीनेज हमने ली है कि अल्लाह ताला ने हमें अता की है अमीरुल सलाम की विलायत और आइमे मासूमीन की इमामत की, उस लीनेज के मुकाबले में क्या है? खुलफाए राशिदीन हम मानने के लिए तैयार। आप हमें रसूल अकरम से ऑथेंटिक, आपकी बेसिस पर ऑथेंटिक, हमारी बेसिस पर ऑथेंटिक तो आएगी नहीं, आपके बेसिस पर ऑथेंटिक हदीस दे दीजिए कि जनाब अल्लाह के रसूल ने फरमाया था कि मेरे बाद फला फला और फला और फला खलीफा बनेगा, कि तुमने जो बनाया सब लेकर आ जाओ। हम सिर्फ वो लेकर आते हैं जो अल्लाह ताला के नबी ने बयान किया कि मेरे बाद से यकून और बादी इतना अशर खलीफा, अहले सुन्नत की किताबों में से लाता हूँ, शियों की किताबों में से नहीं लाता, ये नाम मुवत्ता में जाके चेक कीजिए, नाम दिए हैं सुम्मा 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 वल आखिरु इस्मुहु इस्मि, उसका नाम मेरे नाम पर होगा। अब इससे ज्यादा क्या चाहिए? देखें, मैं नौजवानों को एक मैसेज देता हूं, अगर उनके जहन में कभी कंफ्यूजन आई या कभी मेरी बात सुने, मैं नौजवानों से एक सवाल को एक सवाल देता हूं, वो ये है कि चेक करें कि दीन को ऑथेंटिक लेवल पर आगे बढ़ाने का क्या तरीका रसूल अकरम ने हमें दिया, उस तरीके को अपना लो, तहकीक करो। उस तहकीक के दौरान जो करते हो तुम इबादतें करते रहो, जब तुम्हें तहकीक का नतीजा मिले उसके बाद तुम उस पर चले जाओ, लेकिन सिर्फ इतना याद रखना ऑथेंटिक तरीके से आगे जाना। जिसने जो कुछ कह दिया आज आज ही, मैं चाहता हूं ये चीजें रिकॉर्ड होती रहे और पड़ी रहे हमारे पास, आज ही अहले सुन्नत के एक देवबंदी मकतब आलिम ने कहा कि अफसोस है कि इमाम बुखारी ने लोगों से तो हजारों हदीसें नकल की, अहले बैत से कोई हदीस नकल की। क्यों है ऐसा, क्या मसला है? इसको आप तारीख में चेक करें, आपको पता चलेगा। तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम ऐसे ही मजलूम नहीं। और फिर मुझे बता दीजिए, कहते कि इलादत की रात है और हम जाहिर है कि तमस्सुक करते हैं, मसाइल की मंजिल नहीं है, लेकिन फिर चाह रहे एक सवाल नौजवानों को दे दूँ और नौजवान सवाल जहन में रखकर तहकीक करें कि चलो कुछ भी था, इमाम हसन नवासे रसूल थे ना, रसूल ने इमाम हसन को अपने कंधों पर बिठाया नहीं बिठाया, और अहले सुन्नत की किताबों से फजाइल खमसा फी सियाह सित्ता उठा के देख लीजिए, वहाँ पर आपको मिल जाएगी। फिर रसूल अकरम इमाम हसन तशरीफ ला रहे हैं, रसूल अकरम उड़ के अपनी गोद पे बिठाते हैं, चूमते हैं, अल हसन और हुसैन सैयद शबाब, हदीस भरी हुई, मैं नहीं कहता, मैं इस पे आगे नहीं बोल रहा, लेकिन मुझे सिर्फ इतना बता दें, क्या इमाम हसन नऊज़ुबिल्लाह दुनिया से जाते वक्त नबी के दीन पर नहीं थे? क्या इमाम हसन अलैहिस्सलाम नबी के नवासे नहीं थे? क्या इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने नऊज़ुबिल्लाह कोई ऐसा काम किया था कि वो दीन से खारिज हुए थे? बस तारीख एक बात का जवाब दे दे कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम का क्या कुछ था कि उनकी जनाजे पर देर रह जाएगा।
किसी आम मुसलमान का जनाजा जा रहा होता है, हमारे शहर में भी रस्म है अगर मैयत लेके जा रहे हो तो हम गाड़ियां रोक लेते हैं, एक मुसलमान का जनाजा जाए, ये नमाज़े रसूल का जनाजा था, इस पे तीर किसने बरसाए और क्यों बरसाए, तारीख में हमें ये जवाब चाहिए ताकि पता चले कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम की मजलूमियत की हकीकत वजह क्या थी। पहले वाले तुझे मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता, तुझे तेरी अजमतों और रहमतों का वास्ता, इस मुबारक रात में हमारे दिलों में मोहब्बत को और ज्यादा पहले वाले आज तक तूने हमें तौफीक अता फरमाई है, तेरी इबादत करते रहे हैं, तुझसे दुआ मांगते रहे हैं, तुझसे हाजतें मांगते रहे, पहले वाले तू जानता है एलवेद के अलावा हमारे पास कोई वास्ता नहीं जिससे तुझसे सवाल करें, पालने वाले आज इस बारगाह में और जिस बारगाह में दुआ हो रही है इन उठे उठे हुए हाथों को खाली मत करो, दिली हजार फरमा, हमारे इस नौजवान नस्ल को मजीद एलवेद की मोहब्बत सरशार फरमा, हमें इनकी अच्छी तरबियत की तौफीक अता फरमा, पालने वाले हमें मुसलमानों तक इस्लाम का पैगाम पहुँचाने की तौफीक अता फरमा, जहाँ जहाँ मोमिनीन मोमिनात हैं उनके मसाइल को हल फरमा दे, उनकी जान माल आबरू की हिफाजत फरमा दे, पालने वाले बहरीन के मोमिनीन पर फिर से मजालिम शुरू हो रहे हैं, हिजाज के मोमिनीन पर फिर से मजालिम शुरू हो रहे हैं, लबनान इराक पहले वाले आज की रात इमाम हसन का वास्ता, इमाम हसन की मजलूमियत का वास्ता, पहले वाले जनाबे ज़हरा अमीरुल मोमिनीन रसूल अकरम इमाम हुसैन पंजतन पाँच और बारह इमाम का वास्ता, पहले वाले इन तमाम मोमिनीन की मुश्किलात को आसान फरमा, इन दुश्मनान इस्लाम अगर इनके हे हिदायत की काबिलियत ने नाबूद फरमा, ऐ रब्बुल इज्जत तुझे मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता, इस मुल्क को अमन का गहवारा बना, ऐ रब्बुल इज्जत जो दीन में इनराब पैदा करने की कोशिश कर रहे अगर हिदायत के काबिल नाबूद फरमा, ऐ रब्बुल इज्जत शबे कदर नजदीक आ रही है, नहीं मालूम हम आमादगी रखते नहीं रखते, पालने वाले इन शबे कदरों में हमें बेहतरीन तरीके से तेरे सामने तौबा अस्तगफार और आजिज़ी की तौफीक अता फरमा, ऐ रब्बुल इज्जत तुझे मोहम्मद वाले मोहम्मद का वास्ता, आज इस घराने में खुशी की रात है, पालने वाले तुझे इस घराने की अजमत का वास्ता, जितना तू इस घराने से मोहब्बत करता है तुझे वास्ता देते हैं, हम सब के आकिबत बखैर फरमा, कयामत तक आने वाली हमारे नस्लों को सिर्फ और सिर्फ अहले बैत के चाहने वाले और मानने वालों में करार दे, उलमाए कराम बराज इज़ाम रहबर इंकलाब इंकलाब इस्लामी हमारा जी प्लीज आइने में लेते जाकर सबकी तौफीकात में इजाफा फरमाने वाले, हमारे मरहूमीन की मगफिरत फरमा, हमारे शहदा के दर्जात को बुलंद फरमा, सबकी को शफाए कामिल अता फरमा, बेगुनाह कैदियों को आजाद फरमा, जमाने के मामूम से राजी फरमा, उनके जुहूर में ताजील फरमा, तमाम अरवाए मोमिन मोमिनात शहदा सलाम आप सबके मरहूमीन के लिए फातिहा।